नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल अनबॉक्सिंग में। और आज हमारे पास आ गया है दो पार्सल। एक पार्सल है जिसमें आपको मैं खोल के दिखाऊंगा। आमतौर मैंने जितने भी सारे बॉक्स मंगाए हैं, मतलब जितने भी सामान मंगाए अमेज़ॉन के, वो सारे हमें कोई प्लास्टिक का पैकेज में, पेपर का पैकेज में या फिर कार्टून का पैकेज मिलता था। लेकिन ये जो मैंने हेयर ड्रायर मंगाया है, इस पर कोई भी पैकेजिंग नहीं है, तो ये अमेज़ॉन ने अच्छा नहीं किया। और जबकि मैं प्राइम मेंबर हूँ, प्राइम मेंबर होने के बावजूद भी इन्होंने ऐसा किया, तो ये इन्होंने अच्छा नहीं किया। ये अपना गार्ड देख लेते, टेम्पर ग्लास, सॉरी ग्लास नहीं है, ये प्लास्टिक टाइप का है। तो पहले से खोल के देख लेते हैं। और ये है वो हमारा टेम्पर, क्या बोलता हूँ, क्या बोलते हैं इसे वैसे, प्रोटेक्शन, हाँ प्रोटेक्शन है मोबाइल के लिए। और ये क्या है, इन्होंने हमें यूज़र गाइड प्रोवाइड किया है कि कैसे हम इसे यूज़ करें। जैसे कि आप देख सकते हैं, स्टेप 1 इसे फिल्म को निकालना है, 2 अप्लाई करना है, 3, 4 फिर इतने सारे दिए गए हैं। और इन्होंने एक बार QR कोड भी दिया गया है, जो कि आप स्कैन करके इसे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। और इन्होंने सर्विस के लिए व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक का भी दिया गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो इसे खोल देते हैं। X60 Pro Easy 360 कुछ दिखने में ऐसा है। अंदर में देखते हैं क्या क्या निकलता है। ये है हमारा पीछे का, बैक के लिए है। और ये है हमारा फ्रंट के लिए। और ये है वो हम अपने ग्लास को साफ करने के लिए। तो इसे अब साइड में रखते हैं। तो आ जाते हैं हम अपने दूसरे अनबॉक्सिंग पे, जो कि ये एक वेगा का हेयर ड्रायर है। तो ये है हमारा हेयर ड्रायर और एक यूज़र मैनुअल मिलता है। और बाकी के बॉक्स के पास जो स्पेसिफिकेशन में बता दूँ, इसके जो फीचर्स हैं, क्विक ड्राई विथ 1000 वाट का है ये। और सेफ्टी ऑटोमेटिक ओवर हीट कटआउट, मतलब कि अगर ये बहुत ज़्यादा हीट भी हो जाता है तो अपने आप बंद हो जाएगा। और 1 हीट कूल, यानी कि एक हीट के लिए है और एक कूल के लिए है। और डिटैचेबल नोज़ल है, कॉम्पैक्ट है, लाइट वेट है, कन्वर्टेबल है, फोल्डेबल है, बहुत सारे फीचर दिए गए हैं। और इसका जो और भी कुछ आते हैं, जैसे कि 3 और है ये। और इस साइड देख सकते हैं वही फीचर है, ऑटोमेटिक हीट कट ऑफ। तो इसे साइड में रखने से कोई काम नहीं है। और आपको मैं बिल दिखा दूँ, अरे यार ये तो बड़ा। इसका अगर आप बिल देखोगे 499, यानी कि 500 रुपये का ये हेयर ड्रायर मिला मुझे। और वैसे इसकी MRP देखें तो अगर यहाँ पे दिख रहा होगा, MRP है वो 899, जो कि मुझे ये 500 रुपये से मिला है। तो चलिए अब इसे खोल के देखते हैं तो क्या क्या मिलता है हमें। सिंपल सा कुछ नहीं है, एक हेयर ड्रायर है जो कि फोल्ड हो सकता है। और ये इसका जो है ये कनेक्टर है, ये लगा के देखते हैं कि ये कैसे लग गया है। वैसे मैं यहाँ पे एक चीज़ ऐड करना भूल गया था कि ये हमें प्योर मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। जी हाँ, इंडिया में बना हुआ है, तो इसे आप ज़रूर परचेस करें। और आपको यहाँ पे 2 इयर्स की वारंटी मिलती है, तो इसे आप ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं। इसकी फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से इसकी जो एयर आउट है और यहाँ से एयर इन है। और इसे आप शायद खोल भी सकते हैं, मैंने देखा था, लेकिन हमसे खुल नहीं रहा है। लेकिन इसे खोल सकते हैं, अगर मे भी अंदर गंदगी रह गया तो आप उसे निकाल सकते हैं। और ये है, देख सकते हैं, ये फोल्डेबल है। और इसकी वायर देख सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है वायर, ऐसा नहीं कोई चीप है। तो पहले से हम खोल देते हैं यहाँ से। आई थिंक ये जो वायर है ये 1 मीटर का है, हाँ 1 मीटर का है ये वायर। और आप यहाँ पे से सेटिंग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है 1 2। आई डोंट नो ये कूल कैसे चलेगा, एक बार मैं इसे प्लग करके देखता हूँ। और ये मैंने लगा दिया है और इसे मैं चालू कर देता हूँ। काफ़ी अच्छा खासा हीट दे देता है। और इसे मैं अगर 2 पे करूँ तो बहुत 1 पे करता हूँ तो कम हीट होता है, 2 पे करता हूँ तो ज़्यादा हीट हो जाता है। और ये कोल्ड कैसे चलेगा मेरे को वो समझ में नहीं आ रहा है।
आई थिंक इसका ना मेरे को यूज़र मैनुअल देखना पड़ेगा, यूज़र मैनुअल जो इन्होंने दिया है। तो मैं यूज़र मैनुअल पढ़ के बताता हूँ इसमें कैसे इसको कोड में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने साफ साफ मेंशन किया है कि जो 0 से ऑफ है और 1 पे कूल एयर है, लेकिन ये जो मेरे को कूल तो नहीं लगा, हल्का सा गर्म ही निकल रहा था। और सेकंड में हॉट एयर है जहाँ जो काफ़ी गर्म था। और इसका जो ये निकल जाता है ये नॉइज़ल है, इसे आप कोई दूसरे भी लगा सकते हो। और देखिए पीछे का कैप भी रिमूवेबल है, लेकिन मेरे से निकल नहीं रहा था। और ये फोल्डेबल है और ये हैंगिंग लूप है। सो ऑल ओवर अगर देखा जाए 500 में काफ़ी अच्छा मिल जाता है आपको, जो कि इसे आप चेंज करके दूसरे भी लगा सकते हैं। वैसे तो वो दिया हुआ नहीं है मेरे में, उसे आप अलग से परचेस करना पड़ेगा। तो ये ऑलमोस्ट बहुत अच्छा है, 500 रुपीज़ में आप खरीद सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और अगर बात करें मैं इस टेम्पर ग्लास की, सॉरी स्क्रीन प्रोटेक्टर की, तो इसकी वीडियो में मैं ना रील्स में दे दूँगा। अभी तो से मैं फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मेरे पास फिर दूसरा फ़ोन तो है भी नहीं, तो मैं इसकी वीडियो भी मैं बना के दे दूँगा। तो देखते रहिए हमारे चैनल को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।